और आप नेशनल लीडरशिप यहाँ देखती रही सर। हमारा यहाँ आने का यही मुद्दा है कि हम आपसे हाथ बांध के यही बात कर रहे हैं सर कि ये इमरजेंसी लाइफ जो कंडीशन बनी है ये एक ही है, ये इलेक्शन करवाइए। आपसे इतना मैं जितने लोग यहाँ बैठे हैं पवार साहब से लेकर के तमाम साथी, आई मस्ट कन्वे that the strongest possible opposition was made on the day abrogation was being carried. और आप नेशनल लीडरशिप यहाँ देखती रही सर। हमारा यहाँ आने का यही मुद्दा है कि हम आपसे हाथ बांध के यही बात कर रहे हैं सर कि ये इमरजेंसी लाइफ जो कंडीशन बनी है ये एक ही है, ये इलेक्शन करवाइए। आपसे इतना मैं जितने लोग यहाँ बैठे हैं पवार साहब से लेकर के तमाम साथी, आई मस्ट कन्वे that the strongest possible opposition was made on the day abrogation was being carried. और आप नेशनल लीडरशिप यहाँ देखती रही सर। हमारा यहाँ आने का यही मुद्दा है कि हम आपसे हाथ बांध के यही बात कर रहे हैं सर कि ये इमरजेंसी लाइफ जो कंडीशन बनी है ये एक ही है, ये इलेक्शन करवाइए। आपसे इतना मैं जितने लोग यहाँ बैठे हैं पवार साहब से लेकर के तमाम साथी, आई मस्ट कन्वे that the strongest possible opposition was made on the day abrogation was being carried.